बोनफायर नाइट, जिसे गाय फॉक्स नाइट के नाम से भी जाना जाता है, एक ब्रिटिश हॉलिडे है जो 1605 के असफल गन पाउडर प्लॉट की याद दिलाता है। गन पाउडर प्लॉट गाय फॉक्स सहित कैथोलिक षड्यंत्रकारियों के एक समूह द्वारा अंग्रेजी संसद और किंग जेम्स प्रथम को उड़ाने की एक साजिश थी। इंग्लैंड में कैथोलिक्स के उत्पीड़न को समाप्त करने के लिए साजिश को नाकाम कर दिया गया और गाय फॉक्स को 5 नवंबर 1605 को संसद भवन के नीचे बारूद के बैरल की रखवाली करते समय गिरफ्तार कर लिया गया। साजिश को विफल करने और राजा की सुरक्षा का जश्न मनाने के लिए लंदन के लोगों ने 5 नवंबर की रात को बोनफायर जलाया। समय के साथ ये परंपरा एक राष्ट्रव्यापी उत्सव में विकसित हुई और गाय फॉक्स के पुतले, जिन्हें गाइस के नाम से जाना जाता था, बोनफायर्स पर जलाए गए और तब से यह परंपरा सदियों से चली आ रही है। प्री कॉन्फेडरेशन एरा के दौरान कई कैनेडियन कम्युनिटीज में बोनफायर नाइट मनाई जाती थी। शुरुआती निवासियों और ब्रिटिश वफादारों ने इस परंपरा को जारी रखा था। आज ब्रिटिश मूल के कई कैनेडियन लोगों के लिए बोनफायर नाइट ब्रिटिश सांस्कृतिक विरासत का एक प्रतीक बनी हुई है। आज बोनफायर नाइट को यूनाइटेड किंगडम के विभिन्न हिस्सों में बोनफायर, आतिशबाजी के प्रदर्शन और गाय फॉक्स के पुतलों को जलाने के रूप में चिन्हित किया जाता है। यह एक परिवार अनुकूल कार्यक्रम है जो इस महत्वपूर्ण ऐतिहासिक घटना को याद करते हुए आतिशबाजी और अलाव के तमाशे का आनंद लेने के लिए समुदायों को एक साथ लाता है। आज की इस रिपोर्ट में इतना ही। फिर से हाजिर होंगे नई रिपोर्ट के साथ। आप देखते रहिए BTV, बी पॉजिटिव, बी योरसेल्फ।